हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल सॉल्यूशंस टू ब्यूटी। हाउ आर यू? उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे। दोस्तों, और क्या हाल चाल है और क्या चल रहा है ज़िंदगी में। दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक ऐसी चीज़ लेकर आई हूँ जिसको आप सुनेंगे और इस्तेमाल करेंगे तो दंग रह जाएंगे। आजकल जैसे सीज़न चला हुआ है कोविड के एक न्यू वेरिएंट का जो ओमिक्रॉन कहलाता है, और कराची में तो पिछले दिनों उसके केसेस बहुत बढ़ रहे थे कि सोचा जा रहा था कि स्कूल्स भी बंद किए जाएं, और अब स्कूल्स में अल्टरनेट डेज कर दिए गए हैं छोटी क्लासेस में। तो इस हवाले से मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताऊंगी कि आप अपनी मेडिकल ट्रीटमेंट के साथ साथ घर बैठे आप अपनी केयर किस तरह से कर सकते हैं, और बहुत ही चीप प्राइस में, बहुत ही आसान तरीके से, जिससे आपको कोई बर्डन भी नहीं पड़ना। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब को इससे फ़ायदा भी होगा, क्योंकि इसमें ना कोई केमिकल है, ना कोई हार्म चीज़ें हैं, ना कोई अगर कहा जाए हराम चीज़ें तो ना कोई ऐसी चीज़ें हैं। तो आप इसको इजीली आंखें बंद करके इस्तेमाल कर सकते हैं। वो ये है कि हमारे लंग्स में क्लॉट्स बन जाते हैं, इसी वजह से बलगम जम जाता है, और इस वजह से ही सांस लेने में दुश्वारी होती है कोविड के दौरान। तो आप सबसे पहले तो वैक्सीनेशन करवाते रहें अपनी। वैक्सीनेशन जो दो डोज हैं, वो अगर आपने करवा ली हैं तो थर्ड डोज, बूस्टर डोज आ गया है, वो आप करवाएं। 30 से अबव का भी अब पाकिस्तान में हो रहा है। अगर आपने कोविड की वैक्सीनेशन नहीं करवाई हुई तो लाजमी उसको करवाएं, क्योंकि अगर किसी को उसके बाद कोविड का अटैक होता है तो उतना वो सीवियर नहीं होता, उतना डेंजरस नहीं होता जितना वैक्सीनेशन ना होने के सबब होता है, क्योंकि बॉडी में इम्यूनिटी डेवलप हो जाती है, तो इससे बहुत सा फ़र्क पड़ता है। अब आ जाते हैं हम ट्रीटमेंट की तरफ कि हमें क्या करना चाहिए। आपने का अगर पॉजिटिव आ गया है, आप सबसे पहले तो टेस्ट करवाएं। टेस्ट करवाने के बाद अगर पॉजिटिव आ गया है आपका कोविड का या ओमिक्रॉन का, तो अपने डॉक्टर से रुजू करें और उनसे ट्रीटमेंट लें। वो आपको जो सजेशंस दे रहे हैं उस पर आप अमल करें, मुकम्मल अमल करें, और इसके साथ साथ आइसोलेशन भी इख्तियार करें। प्लस में आप स्टीम लेते रहें, प्रॉपर स्टीम लेते रहें, और गरारे भी करें। साथ में नीम गर्म पानी के, नमक मिले पानी, मिला पानी हो, उसके साथ आप गरारे करें। उसके साथ साथ देसी चीज़ें, फ्रूट खाएं, देसी चीज़ें खाएं। देसी चीज़ों में मैं आपको एक ऐसी चीज़ बता रही हूँ जिससे आपका इलाज भी होगा, आपको ताकत भी होगी। आपने गुड़ तो देखा भी होगा, सुना भी होगा, हम में से बहुत सारे लोगों का फेवरेट भी होता है। ख़ासतौर पर सर्दियों में हम लोग गुड़ का इस्तेमाल करते हैं, चाय में, दूसरी चीज़ों में। इवन गुड़ के चावल जो है वो बनाए जाते हैं, पूरे पाकिस्तान में पसंद किए जाते हैं। तो गुड़ गुड़ का एक ऐसा कमाल है कि वो हमारी नर्व्स में जो चिकनाई होती है उसको जमने नहीं देता, उसको रिलीज़ करता है, और आपकी नर्व्स को साफ़ करता है। तो हर खाने के बाद अगर 1 इंच का टुकड़ा आप गुड़ का यूज़ करते हैं, टॉफ़ी की तरह चूसें, तो वो आपको कोविड के दौरान बहुत फ़ायदा देता है। इसके अलावा चने, जो भुने हुए चने मिलते हैं, चने वो आप हर जिस वक्त आपका मूड हो वो खाते रहें इस दौरान। तो चने बलगम को खुश्क करते हैं और वो बलगम को रिलीज़ करता है, तो दोनों मिलकर बहुत अच्छा एक्टिव वर्क कर रहे होते हैं। इसके लिए आप इन दोनों चीज़ों को यूज़ करें तो ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि जो ओमिक्रॉन का ज़्यादा ज़ोर चल रहा था उन दिनों, मुझे ओमिक्रॉन हुआ तो नहीं, लेकिन सिम्टम्स वैसे ही थे, लेकिन कोई पॉजिटिव नहीं था टेस्ट। सो मैंने ये दोनों चीज़ें की और फ़ायदा हुआ, और 2-3 दिन के अंदर, कंटिन्यूसली करने से 2-3 दिन के अंदर मुझे कोई भी सिम्टम्स बाकी नहीं रहे। तो आप लोग भी करेंगे, मेडिसिन्स भी लेते रहें, डॉक्टर से मशवरा भी करते रहें, और ये सारी चीज़ें भी इस्तेमाल करें। अगली वीडियो तक के लिए दें इजाज़त। चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।